अर्तुल सरदार। मार्गिन, सिपाहियों, मार्गिन आज से हमारे साथ रहेगा और वक्त आने पर यह हमारी मदद भी करेगा। हम वक्त जाया नहीं करेंगे ताकि मंगोलों को खो न दें। ये कहां जा रहे हैं मार्गिन? कारागोया जा रहे हैं अर्तुल सरदार। अंधेरा होने वाला है, ये रास्ते में पड़ाव डालेंगे। ठीक है, तो फिर हम लोग भी इनके करीब ही रुकेंगे। रवाना होंगे। सफर के दौरान अतराफ पर नजर रखना। चलो।